गौर से सुनो तभी हंसी आएगा। पुलिस बोला, कल तुम्हें फांसी होगी, बताओ तुम्हारी अंतिम इच्छा क्या है? कैदी बोला, मैं लीची खाना चाहता हूँ। पुलिस बोला, लेकिन ये लीची का मौसम नहीं है। कैदी बोला, कोई बात नहीं, मैं इंतजार कर लूंगा। भाई आधी रात को दारू पीकर आया और दरवाजा खटखटाया। बहन बोली, दरवाजा नहीं खोलूंगी, इतनी रात को जहां से आ रहे हो वहीं चले जाओ। भाई बोला, दरवाजा खोलो, नहीं तो नाले में कूदकर अपनी जान दे दूंगा। बहन बोली, मुझे कोई परवाह नहीं, तुम्हें जो करना है वो करो। इसके बाद भाई ने गेट के पास के अंधेरे हिस्से में जाकर खड़ा हो गया और 2 मिनट इंतजार किया। फिर एक बड़ा सा पत्थर उठाया और नाले के पानी में फेंक दिया। छपाक। उसकी बहन ने सुना तो तुरंत दरवाजा खोला और नाले की ओर भागी। अंधेरे में खड़े भाई ने दरवाजे की ओर दौड़ लगाई और घर के अंदर जाकर दरवाजा बंद कर लिया। बहन बोली, दरवाजा खोलो, नहीं तो मैं चिल्ला चिल्लाकर सारे मोहल्ले को जगा दूंगी। भाई बोला, खूब चिल्लाओ, जब तक सारे पड़ोसी जमा ना हो जाएं, फिर मैं उनके सामने तुमसे पूछूंगा कि आधी रात को कहां से आ रही हो। बेवड़ों की बुद्धि को कमजोर समझने की गलती मत करना। 180 ml अंदर और बंदा सिकंदर।